हाय गाइस, आज मेरा फ्रेंकी आज स्कूल गया था और स्कूल से बंक मार के आया है, जिस वजह से उसको डांट पिटी है एंड अब वो नाराज़ है। अब वो नखरे दिखा रहा है। चलो स्कूल, चलो चलो स्कूल जाओ। इधर क्या कर रहे हो? चलो स्कूल जाओ, गो। चलो चलो स्कूल चलो। साले स्कूल नहीं जाना, चलो स्कूल स्कूल जाओ। चलो जाओ, चलो पढ़ के आना।